यूं ही नहीं कहते हारे का सहारा बाबा खाटू श्याम हमारा। बाबा श्याम के आपने वायरल वीडियोस तो बहुत देखे होंगे, लेकिन हम आपको कुछ ऐसी चीजें बताने जा रहे हैं जो आपने शायद ना सुनी हो। बाबा श्याम का दरबार राजस्थान के सीकर जिले में है। क्या आपको पता है बाबा श्याम का असली नाम बारबरिक है? कहते हैं बाबा श्याम कोई और नहीं, महाभारत से संबंधित भीम पुत्र घटोत्कच के पुत्र माने जाते हैं और इन्हें कलयुग का कृष्ण अवतार भी माना जाता है। कहते हैं इसने बाबा श्याम के सच्चे दिल से दर्शन किए हैं ना, वो कभी खाली हाथ नहीं लौटा। क्या आपको पता है सीकर जिले में जहाँ इनका मंदिर है वहाँ पर इनके सिर को दफनाया गया था, इसलिए इस मंदिर में उनके सिर की पूजा की जाती है। इतना ही नहीं, इनकी शक्तियाँ इतनी अपार थीं कि सिर्फ 3 बाणों से तीनों लोकों पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए इन्हें 3 बाणधारी के भी नाम से जाना जाता है। यदि आप भी बाबा खाटू श्याम के भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और